तुम्हें कभी ऐसे राक्षस का सामना हुआ है जो सिर्फ तुम्हारी आवाज सुनकर हमला करता है? रात का सन्नाटा और एक युवक जंगल में अकेला चलता है। तभी उसके कानों में एक अजीब सी आवाज गूंजती है, जैसे कोई उसे धीरे धीरे पीछा कर रहा हो। उसने पलटकर देखा, मगर कुछ नहीं था। फिर वह और तेज चलता है, लेकिन वह आवाज उसकी हर कदम पर बढ़ने लगती है। अचानक जैसे ही उसने एक पेड़ के पीछे से देखा, सामने हड्डी जैसे लंबे लंबे पंजे उसकी ओर बढ़ते हुए दिखे। वो डर से थर थर कांपता है, लेकिन तब उसे एहसास होता है कि यह पंजे उसकी आवाज के पीछे आ रहे थे। क्या वह बच पाएगा या आवाजें उसे हमेशा के लिए घेर लेंगी?